जरा सब्र करो, स्किप करके कहाँ जा रहे हो। सोचो जरा, अगर आपके मूड की सेल्फी खींची जाए तो वो कितने रंगों में निकलेगी। आज हम उसी सेल्फी को पेज पर उतारेंगे पेंटिंग के जरिए। हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। फ्रेंड्स, मैं आप सबको बताना चाहूँगी कि आज सुबह सुबह मैंने क्या देखा। मैंने देखा आज एक अच्छा सा खूबसूरत सा पैरेट। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज पैरेट की ही पेंटिंग बनाई जाए। घर के पास जो पैरेट आया था वो नॉर्मल ग्रीन कलर वाला ही था, लेकिन मैं जो पैरेट बनाने वाली हूँ वो कुछ ज़्यादा ही कलरफुल है, क्योंकि मेरा चैनल ही आर्ट का है। तो आज हम बनाएंगे ब्यूटीफुल क्यूट सी पेंटिंग। मैंने पहले से पैरेट का स्केच बनाकर रेडी रखा है। अब हम इसके अंदर रंग भरेंगे। वैसे तो फ्रेंड्स, ये जो कलरफुल वाले पैरेट होते हैं वो ऐसे ही कहीं पे दिखते नहीं। लास्ट समर वेकेशन में हम लोग जू गए थे घूमने के लिए, तो ये पैरेट मैंने वहीं देखा था। गाइस, आप लोग मानोगे नहीं कि ये पैरेट इतना ब्यूटीफुल और कलरफुल लग रहा था। सो नाइस। तभी मैंने सोच लिया था कि ये पैरेट की पेंटिंग मैं कभी ना कभी तो बनाऊंगी ही, लेकिन ये पेंटिंग कब बनाऊंगी ये नहीं सोचा था, इसलिए इतना टाइम लग गया। वो तो मैंने आज सुबह जब मैंने अपने घर के पास पैरेट देखा तब मुझे याद आया कि मुझे तो वो कलरफुल पैरेट की पेंटिंग बनानी है। ओके फ्रेंड्स, तो आप मेरी पूरी वीडियो वॉच करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए आइडिया के साथ। तब तक एंजॉय योर लाइफ एंड गुड बाय।